कभी कभी इंसान सच में थक जाता है, खामोश रहते रहते, दर्द सहते सहते, सब्र करते करते और उम्मीद रखते रखते, रिश्ते निभाते निभाते, सफाई देते देते और अपनों को मनाते मनाते। जीवन में धोखा खाना भी जरूरी है, क्योंकि चलना तो माँ बाप सिखाते हैं, लेकिन संभालना खुद को ही पड़ता है। सपने हमेशा अपनी औकात से बड़े रखो, क्योंकि कल तुम्हारी औकात तुम्हारे सपनों से बड़ी होगी। घर बदल जाए या समय बदल जाए, कोई गम नहीं, पर सबसे ज्यादा दुख तब होता है जब कोई अपना ही बदल जाए। बोलना तो सब जानते हैं, पर कब क्या बोलना है ये बहुत कम लोग जानते हैं। बातें तो हर कोई समझ लेता है, पर मुझे वो इंसान चाहिए जो मेरी खामोशी को समझ सके।